लगता है सामने एक्सीडेंट हो गया है और अभी अभी हुआ है थोड़ी देर पहले ही। आई डोंट नो, स्विफ्ट है, स्विफ्ट का हुआ है, आई डोंट नो किसके साथ हुआ है। HP 17C 6060। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल द पोंटा राइडर। और आज मैं निकला हूँ अपनी गाड़ी को ठीक करवाने के लिए। दरअसल गाड़ी में दिक्कत ये है कि गाड़ी का एक टायर नया है और एक टायर पुराना है। जैसे कि आप देख सकते हैं, ये वाला जो टायर है ये बिल्कुल न्यू टायर है, अपोलो का अम्बिज़र 4G। और जो इसके साथ का जो दूसरा टायर है वो है काफ़ी पुराना टायर। अब इस वजह से होता क्या है कि गाड़ी एक तरफ को भागती है, तो आज हम कोशिश करेंगे सेम उसी कंपनी का टायर मिल जाए और हम अलाइनमेंट प्रॉपरली इसकी करवा सकें। गैस आई लिव इन पोंटा साहिब। जैसे कि आप में से कुछ लोग जानते होंगे कि मैं पोंटा साहिब से हूँ, तो पोंटा साहिब में सब कुछ आसपास ही है। आप कुछ भी देख लो, कोई अच्छी स्वीट शॉप हो या फिर कोई भी अगर आपको गाड़ी का काम करवाना हो या किसी भी तरीके का बाइक से रिलेटेड जो भी काम है, सब कुछ यहाँ पे 5 किलोमीटर के रेडियस में मिल जाता है। बिकॉज ये छोटी सिटी है और सब कुछ नियर बाय अवेलेबल है। तो अभी मेरे घर से हार्डली 1 से 1.5 किलोमीटर दूरी पे ये अपोलो का एक स्टोर होगा जहाँ पर अभी हम लोग जा रहे हैं। तो देखते हैं वहाँ पे वो वाला टायर जो मुझे चाहिए वो अवेलेबल होगा कि नहीं होगा, ये वहाँ पर जाकर ही पता लगेगा। तो चलिए मिलते हैं सीधा वहीं पर अपोलो के शोरूम में और देखते हैं वहाँ पर जो हम लेने जा रहे हैं वो अवेलेबल है कि नहीं है। ये वाला इधर वाला हाँ, R15 ही है। टायर मिल चुका है और अब चलते हैं टायर को लगवाने के लिए। मैं एक कैमरा ऑन कर देता हूँ अपना, देन इसमें रिकॉर्ड बटन ऑन। बस अब चलते हैं, टायर लगवाते हैं। हिल्टन के आसपास लगता है सामने एक्सीडेंट हो गया है और अभी अभी हुआ है थोड़ी देर पहले ही। आई डोंट नो, स्विफ्ट है, स्विफ्ट का हुआ है, आई डोंट नो किसके साथ हुआ है। HP 17C 6060।
टायर लगाना दोस्त। हाँ नया टायर है, ठीक है, इधर ही ठीक है गाड़ी। ये चाहिए होगा। तो फाइनली नया टायर लग चुका है, और जैसे कि आपने देखा कि टायर लगता है कैसे वो आपको दिखाया। और अभी चारों टायरों में हवा बराबर कर रहे हैं और उसके बाद यहाँ से निकलते हैं और देखते हैं कि व्हील बैलेंसिंग और अलाइनमेंट की जो दिक्कत है वो सही हुई कि नहीं हुई। उधर करो। फाइनली टायर लग चुका है और अब हम जा रहे हैं गाड़ी के बाहर। ये वो टायर है, एकदम ब्रांड न्यू टायर।